अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं एहसान और आप देख रहे हैं एहसान इलेक्ट्रिक यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं एसी डीसी पाक पेडेस्टल फ़ैन के बारे में, जो कि इसमें एक छोटा सा मसला आ चुका है, जिसकी वजह से ये जो फ़ैन है ये कभी आगे चलता है कभी पीछे चलता है। तो कि आप देख सकते हैं लेफ़्ट कभी चलता है कभी राइट चलता है, क्योंकि स्टार्ट हो ही नहीं रहा है। कभी लेफ़्ट धक्का मारता है कभी राइट को। तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरह से ये प्रॉब्लम कर रहा है। अब आपके सामने इस प्रॉब्लम को मैंने साफ़ सुथरा से हटा देना है। इसको किस तरह आप कर सकते हैं, तो दोस्तों सबसे पहले हमने इस पंखे को जल्दी से खोल लेना है। खोलने के बाद इसके अंदर जो भी फॉल्ट आ रहा है, इस फॉल्ट को आपके सामने मैंने इसको हटा देना है। तो दोस्तों इस पंखे के अंदर बहुत सारे मसले आ जाते हैं। तो दोस्तों आज के बाद मैंने इसका दूसरा पार्ट भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ इसकी वीडियो का, जो कि पहले इसमें ये फॉल्ट आ रहा है, दूसरा फॉल्ट इसमें जो आता है इस पंखे में, इस पंखे का कोर्स हमने शुरू कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके कनेक्शन सारा कुछ ठीक ठाक है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और यहाँ मोटर से जो कनेक्शन आए हुए हैं वो भी बिल्कुल ठीक ठाक यहाँ पर लगे हुए हैं। तो दोस्तों ये 3 मोटर से कनेक्शन आते हैं, 3 फेज लाइन इसमें होता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं 3 लाइन जो है वो सारा कुछ कनेक्शन इसके अंदर बिल्कुल ठीक ठाक है, क्योंकि इसको किसी ने छेड़ा नहीं है, बिल्कुल फिट है जिस तरह बना हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो कनेक्शन गए हुए हैं ये सर्किट के अंदर, मैंने कोशिश की, नज़र डाली कि यहाँ पर कोई लाइन वगैरह निकल चुकी है या कुछ और है। और यहाँ पर ये तीनों लाइन भी लगे हुए हैं, आसानी से आप देख सकते हैं इसकी जो कनेक्शन है वो पेचकस से की गई है। तो दोस्तों अब ये फॉल्ट आ किस तरह रहा है वो भी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वाला हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं मोटर की जो लाइन है, मैं बार बार आपको चेक करा रहा हूँ ताकि आपको ठीक से समझ आ जाए और आप देख सके। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक पेचकस लेनी है जिसके अंदर ये स्क्रू है 3। तो इस स्क्रू को पहले इसको हमने टाइट कर देना है। टाइट करने के बाद मैं आपको इसे चेक करा के दिखाऊंगा कि क्या आप इसका रिजल्ट देख सकते हैं। इसके अंदर से जो फॉल्ट है वो निकल चुका है। अगर फॉल्ट निकल जाएगा तो वो भी आप देख सकेंगे, अगर फॉल्ट नहीं निकला तो इसका दूसरा तरीकाकार भी मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों इसको हमने अच्छे से टाइट कर दिया है। तो दोस्तों इसके बाद हमने जैसे पहले आपको 12 वोल्ट से चेक करा के दिखाया था, उसी तरह से 12 वोल्ट के पॉजिटिव और नेगेटिव कनेक्शन लगा दिए है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो फॉल्ट था वो निकल गया। अब आप कहेंगे कि यार इसके कनेक्शन तो ठीक ठाक थे, किस तरह इसमें फॉल्ट आ रहा था। तो दोस्तों ये जो स्क्रू थे वो ज़्यादा चलने की वजह से जो है इसके पेज जो है थोड़े से गर्म हो जाते हैं, तो ढीले पड़ जाते हैं। उसकी वजह से जो है कनेक्शन कभी टच हो रहा होता है, कभी नहीं हो रहा। तो दोस्तों ये कनेक्शन की वजह से प्रॉब्लम आ रहा था। तो इसकी जो कनेक्शन है वो मैंने सारा कुछ टाइट कर दिया। तो टाइट होने के बाद ही फ़ौरन ये स्टार्ट हो गया। तो दोस्तों ये छोटा सा मसला था जो आपके साथ शेयर करना था, बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से ये फिट हो गया। अब इस तरह से इस फ़ैन के अंदर बहुत सारे मसले आ रहे हैं कि कभी कभार ये फ़ैन जो है बिजली से चलते चलते रुक जाता है, उसके बाद थोड़ा इंतज़ार करने के बाद फिर स्टार्ट हो जाता है, या फिर बैटरी से भी इस तरह का कर रहा होता है। तो दोस्तों इस पंखे को हमने फिट कर देना है और अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से वो फॉल्ट भी आप निकाल सकते हैं कि पंखा पहले बिजली से ठीक से चल रहा होता है, तो घंटे बाद आधे घंटे बाद फिर जो है ये स्टार्ट होना रुक जाता है, क्योंकि ये पंखा या तो हीट हो जाता है या कुछ इसके अंदर मसला हो जाता है। तो दोस्तों वो मसला भी मैं आपके साथ इसी तरह वीडियो में सिंपल तरीके से शेयर करूंगा ताकि आप भी बआसानी इसको फिट कर सकेंगे। तो दोस्तों अगली वीडियो में इसका दूसरा फॉल्ट भी मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं, जो कि ये पंखा बिजली से चलते चलते रुक जाता है। कभी कभार 5 मिनट चल जाता है, कभी कभार 2 मिनट चल जाता है। तो उसके बाद बिजली से स्टार्ट होने के बाद 2-3 मिनट बाद रुक जाता है। तो दोस्तों उस तरह का मसला अगर आपके सामने आ रहा है तो वो भी आप बआसानी ठीक कर सकते। तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में आपके साथ वो पार्ट भी शेयर करने वाला हूँ ताकि वो भी आप ठीक से क्लियर कर सके। तो दोस्तों कैसे लगी आप लोगों को हमारी वीडियो? अगर आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इनसे कुछ फ़ायदा ले सके। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।